अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए एक रेसिपी लेकर आई हूँ। आज हम बनाएंगे चिकन जलफ्रेज़ी, जो बहुत इजी और बहुत ही मज़े की है। उसके लिए जो हमें चीज़ें चाहिए वो ये हैं कि मैंने 1 किलो चिकन लिया है। आप बोनलेस भी ले सकते हैं और मैंने तो हड्डी वाला लिया है 1 किलो चिकन, ठीक है। और ये मैंने 4 टमाटर लिए थे, इनको मैंने ग्राइंड कर लिया। और ये प्याज है 2 लिए हैं मैंने, इसको क्यूब्स की तरह, ये देखें इस तरह काट लेने आपने। और 2 ही शिमला मिर्च लिए हैं, वो भी आपने इसी तरह क्यूब्स की तरह काट लेनी है। और 1 कप ये दही है। और ये 2 चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट है। ये 1 चम्मच रेड चिली है, 1 चम्मच सॉल्ट है, 1 चम्मच ये हल्दी है। और ये ज़ीरा पाउडर है 1 चम्मच, हाफ़ चम्मच ये है काली मिर्च और 1 चम्मच ही सूखा धनिया है। अब हम ये सारे मसाले और दही को ना चिकन में मिक्स करके तो इसको आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे। टमाटर हमारे अच्छी तरह देखकर फ्राई हो गए हैं। अब हम इसमें ये आधे घंटे का जो हम चिकन रखा हुआ है ये हम डाल देंगे सारा इसके अंदर डाल के। इसको मिक्स कर लेंगे और इसको हम रख देंगे आधे 15-20 मिनट के लिए, ठीक है। फिर मिलते हैं आपसे 15 मिनट तक। ये देखो ये हमारा चिकन हो गया। अब आखिर में हम ये शिमला मिर्च और प्याज को डाल देंगे, इसको डाल के और सिर्फ 5 मिनट के लिए दम देंगे और फिर इसको डिश आउट करके आपको दिखाते हैं। और देखिए चिकन जलफ्रेज़ी रेडी हो गया। आप इसको नान के साथ भी खा सकते हैं, पराठे के साथ भी खा सकते हैं और राइस के साथ भी। तो मेरे पास राइस थे बॉयल, तो मैंने इसके साथ सर्व कर दिया। और ये बहुत मज़े का बना है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें। इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ कल हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।